हेलो बच्चों, लास्ट डे हमने टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शंस देखे थे एंड टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शंस में फर्स्ट ऑफ ऑल वी डिस्कस्ड अबाउट द कॉम्बिनेशन रिएक्शंस, देन वी केम ओवर टू डिकम्पोजिशन रिएक्शंस। वी हैव थ्री डिफरेंट टाइप्स ऑफ डिकम्पोजिशन रिएक्शन। द फर्स्ट वन वाज थर्मल डिकम्पोजिशन रिएक्शन, देन electrolysis or electrical decomposition reaction, and the third one is this photolysis or photochemical reactions. What are the photochemical reactions? Simply, जैसे thermal decomposition reactions में क्या था, heat energy की requirement थी। electrolysis और electrical decomposition reaction में what was there? There was the requirement of electrical energy to complete the decomposition reaction. In the same way, here we need photo means sunlight. Here we require sunlight to complete this decomposition reaction. Right? Now, if we go through the definition, so a type of decomposition reaction which requires light energy to complete the reaction. For an example, if we take the examples, so first example, silver chloride, AgCl, silver chloride, this is a white colored substance or white color compound. Colors, again I am repeating, compound का color is important. Many of the times questions arises with the compound or without compound and giving their name. Right. So silver chloride when decomposed in presence of sunlight, what we got? We got silver and chlorine. See, दो molecules silver chloride के हैं. We are obtaining two molecules of silver and one molecule of chlorine. तो silver का color है grayish white and chlorine का color है yellowish green. One marks का question और MCQs के question में arise हो सकता है. What is the color of chlorine? So it is yellowish green. If we consider about the next lecture, next example, so silver bromide, we have taken silver bromide. Notice color of this compound also, it is pale yellow. When silver bromide undergoes photochemical decomposition in presence of sunlight, we obtain silver and bromine. Again, note this one, bromine is brown in color. एक और बहुत नेचुरल एग्जांपल फोटोलाइसिस का। फोटोलाइसिस में नेचुरल एग्जांपल, व्हेन एवर प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस अकर्स इन द ग्रीन प्लांट्स, फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस में वाटर का स्प्लिट होना, वाटर का डिवाइड होना, दैट इन प्रेजेंस ऑफ सनलाइट, even that is an example of photolysis. So I have already written it over here. Photolysis of water during photosynthesis process in the plants. This was one another example of photochemical reaction or photolysis. So decomposition reactions ke teen major parts humne cover kiye. Before leaving to decomposition reaction, let me tell you once कि photolysis और photochemical reactions की वजह से most of the chemicals or the solutions are kept in dark brown colored bottles. Chemistry lab में, medical stores पर, कुछ जगहों पर we have mostly seen कि dark colored bottles में कुछ solutions या syrups और केमिकल्स रखे होते हैं, बिकॉज इन प्रेजेंस ऑफ सनलाइट
they might be broken down into their subcompounds, right? Chal. After that, we should come to know about displacement reaction. This is fourth different type of reaction. Displacement reaction में simply कोई चीज या कोई compound किसी दूसरे compound को किसी sorry कोई element किसी दूसरे एलिमेंट को उसके कंपाउंड में से डिस्प्लेस कर दिया, उसको हम डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन कहते हैं। सिंपली ये एक्स है, ये वाई है, रिएक्शन किया हमने जेड से, एक कंपाउंड बना जेड वाई, दैट मींस जेड ने एक्स को डिस्प्लेस कर दिया। सिर्फ समझने की बात है, एक्स वाई एक कंपाउंड है, जेड एलिमेंट के साथ या जेड मेटल के साथ इसका रिएक्शन किया, तो इस कंपाउंड में से एक्स को जेड ने डिस्प्लेस कर दिया और अपनी पोजीशन गेन कर ली। तो जेड वाई इज द कंपाउंड, वाई एक्स सेपरेटली हमें मिल गया। So, ये एक डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का नॉर्मली एग्जांपल है। सो दिस वाज द एग्जांपल ऑफ डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। अब डिस्प्लेसमेंट रिएक्शंस दो डिफरेंट टाइप के होते हैं, एक सिंगल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, दूसरा डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। सिंगल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में देखो यहां पर केवल एक सब्सटेंस एक एलिमेंट ही डिस्प्लेस हुआ है, ठीक। लेकिन अगर यहां पर हम दो डिफरेंट एलिमेंट्स एक दूसरे को एक्सचेंज करके रिएक्शन करें, यानी दो डिस्प्लेसमेंट, एक ही रिएक्शन में दो डिस्प्लेसमेंट, एक्स ने जेड ने एक्स को डिस्प्लेस किया और ये डब्ल्यू वाई को डिस्प्लेस करके एक्स कर, तो ज्यादा कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। सिंगल डिस्प्लेसमेंट में एक एलिमेंट डिस्प्लेस होगा, डबल डिस्प्लेसमेंट में दो डिफरेंट एलिमेंट्स डिस्प्लेस होंगे, राइट? हिट करना। डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन वेदर इट इज सिंगल डिस्प्लेसमेंट और डबल डिस्प्लेसमेंट, इसको अगर डिफाइन करेंगे तो डिफाइन कैसे करेंगे? When more reactive metals or element displace less reactive metals or element from its compound, it is called displacement reaction. Repeat करो, थोड़ा समझो इसको। When more reactive metal or element displaces less reactive metal or element from its compound, it is called displacement. देखो बच्चों, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन को प्रॉपर वे में स्टडीज करने के लिए हमें कौन सा मेटल कितना रिएक्टिव है वो जानना बहुत जरूरी है। रिएक्टिविटी ऑर्डर क्या है मेटल्स का या एलिमेंट्स का, व्हाट इज द रिएक्टिविटी ऑर्डर, विच मेटल इज हायर रिएक्टिव एंड विच वन इज लेस रिएक्टिव। अंटिल अनलेस द फीचर इज नॉट क्लियर विद अस, इट इज नॉट पॉसिबल फॉर अस टू कंप्लीट द रिएक्शन। For that, metal reactivity series, इस चीज को क्लियर करने के लिए we have metal reactivity series. So what is the metal reactivity series in fact? It is reactivity order of element and elements are arranged according to decreasing tendency of their activity. Means एक ऐसी series है metal की जिसमें higher reactive metal जो ज्यादा reactive होंगे उनको टॉप ऑर्डर में रखा गया, जो कम रिएक्टिव है उनको लोअर ऑर्डर में रखा गया। ये एक ऐसी सीरीज नैरेट की है साइंटिस्ट ने, जो मेटल हाई रिएक्टिव मींस जो जल्दी से रिएक्ट करें, ऐसे मेटल्स जो जल्दी से रिएक्ट करेंगे वो हाई रिएक्टिव मेटल्स होंगे, ऐसे मेटल्स जो कम रिएक्टिव होंगे दूसरे मेटल्स या दूसरे एलिमेंट्स के साथ रिएक्शन करने में बहुत टाइम लेंगे या नहीं रिएक्ट करेंगे उनको लोअर मेटल्स
रिगार्डिंग दी थी, दैट इज ये सीरीज है हमारे पास मेटल रिएक्टिविटी सीरीज, मैंने यहां लिखी है। इस कंप्लीट सीरीज को जब हम लर्न करने की कोशिश करेंगे तो पहले हम ये समझें कि फर्स्ट एलिमेंट दिस इज द मोस्ट रिएक्टिव मेटल, और ये सीरीज अगर हम कंटिन्यू करते जाएंगे देन Au, that means this is gold, or this is potassium. So potassium is most reactive and gold is least. ठीक, ये एक सीरीज है। अब इसमें ये हायर रिएक्टिव मेटल्स हैं, उसके बाद कुछ मिडिल ऑर्डर के रिएक्टिविटी सीरीज हैं, और ये लोअर रिएक्टिव। इनको कैसे वेरिएंट करेंगे, हाउ टू डिफरेंशिएट कि विच एलिमेंट अंडरगोइंग द हाई रिएक्टिव एलिमेंट्स एंड विच बिलोंग्स टू लोअर रिएक्टिव एलिमेंट्स। फॉर दिस अब इसमें रिएक्टिविटी सीरीज डिसाइड करने के लिए पहले तो हमने ये डिसाइड कर लिया कि ये मोस्ट रिएक्टिव एलिमेंट है, ये लीस्ट रिएक्टिव एलिमेंट है। हाइड्रोजन को हम बेस लाइन मानते हैं, हाइड्रोजन इज कंसिडर्ड एज बेस एलिमेंट। तो दीज एलिमेंट्स दैट मीन्स स्टार्टिंग फ्रॉम पोटेशियम टू लेड, सिंबल्स के नाम आपको पता होने चाहिए, पोटेशियम, सोडियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, जिंक, आयरन, टिन एंड लेड, बाद में आते हैं हाइड्रोजन। ठीक है, ये सीरीज हमें ऐसे चेक करनी पड़ेगी, अपने अपने फंडा है, अपने अपने ट्रिक्स है कुछ, उसके अकॉर्डिंग याद कर लेते हैं। तो बाद में मैं आपको इसका लर्न करने का सीरीज क्या है एक ट्रिक भी बता दूंगा, तो उससे क्या है आपको सारे एलिमेंट्स एज सच अरेंज रहेंगे। ठीक है, वो मैं आपको ट्रिक भी बाद में बता दूंगा, पहले ये क्लियर करो कि ये मोस्ट रिएक्टिव है, ये मिडिल ऑर्डर का रिएक्टिव है, और ये लोअर रिएक्टिव मैटर्स है। अब इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, जब कोई भी रिएक्शन हम लिखेंगे तो विच एलिमेंट इज गोइंग टू डिस्प्लेस एंड विच इज नॉट, सिंपल, पोटेशियम कैन डिस्प्लेस रेस्ट ऑल द एलिमेंट्स, व्हाई, बिकॉज दिस इज द हायर रिएक्टिव एलिमेंट, मोस्ट रिएक्टिव एलिमेंट, मोस्ट रिएक्टिव एलिमेंट है पोटेशियम। तो कोई कंपाउंड भी अगर है, सपोज दिस इज MgCl2, मैग्नीशियम क्लोराइड है, देखो मैग्नीशियम कहाँ है, पोटेशियम के नीचे है। सो अगर ये रिएक्शन है सो पोटेशियम कैन डिस्प्लेस मैग्नीशियम एंड 2KCl विल बी फॉर्म, व्हाई, बिकॉज दिस इज मोर रिएक्टिव देन मैग्नीशियम। इफ इसी जगह पर एट द सेम प्लेस वी हैव एल्यूमिनियम, देन सी इन द टेबल, एल्यूमिनियम मैग्नीशियम से ऊपर नीचे है, मैग्नीशियम का रिएक्टिव ऑर्डर इज लेस देन मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम का रिएक्टिव ऑर्डर इज लेस देन मैग्नीशियम, सो ये रिएक्शन कंप्लीट नहीं होगी, एल्यूमिनियम इज नॉट गोइंग टू डिस्प्लेस दिस मैग्नीशियम, ये रिएक्शन फर्दर प्रोसीड नहीं। सिंपली दिस इज टू अंडरस्टैंड, इन द सेम वे आपको कोई भी कंपाउंड मिल सकता है, सपोज एक एग्जांपल और हम यहां ले लेते हैं, जिंक सल्फेट ZnSO4, इसके साथ हमने आयरन की रिएक्शन की। नाउ सी आयरन कहां है, आयरन इज बिलो जिंक, ये रिएक्शन प्रोसेस नहीं होगी, बट if the same compound is reacted with aluminium then definitely aluminium is above the zinc, aluminium is above the zinc, so this aluminium is going to displace zinc and aluminium will come over here AlSO4,
ना सी, नाइन्थ में जो हमने सीखा था एल्यूमिनियम की वैलेंसी 3, सल्फेट की वैलेंसी 2, तो इसको लिखेंगे Al2SO4 whole thrice. Got? जो लास्ट टाइम हमने लर्न किया था अकॉर्डिंग टू दैट मॉलिकुलर फॉर्मूला जो बनाया था हमने Al2SO4 whole thrice, राइट? तो दिस वॉज ऑल अबाउट मैटर रिएक्टिविटी सीरीज. नाउ वी कम बैक टू द डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन. डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में मैंने आपको बताया था सिंगल डिस्प्लेसमेंट एंड डबल डिस्प्लेसमेंट. सो कम अबाउट टू सिंगल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन फर्स्ट एंड देन वी विल कंसीडर अबाउट डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन. इट इज वेरी इंपॉर्टेंट क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम डेफिनेटली एक क्वेश्चन इस सीरीज में से रिलेटेड कहीं ना कहीं आपको मिलेगा. फ्रॉम फर्स्ट चैप्टर ना मिले, आगे भी जब मेटल्स एंड नॉन मेटल्स जब हम पढ़ेंगे थर्ड चैप्टर में उसमें कंसिडर करेंगे. वेर एवर इन दिस आवर एंटायर सिलेबस डेफिनेटली वी आर गोइंग टू रिसीव ए सर्टेन हार्ड एंड फास्ट वन क्वेश्चन एटलीस्ट. वेर इट माइट बी शॉर्ट और इट माइट बी ऑब्जेक्टिव, राइट? सो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का फर्स्ट पार्ट वी आर गोइंग टू डिस्कस, दैट इज सिंगल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन. सो सिंगल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में एज वी डिस्कस्ड अर्लियर कि एक एलिमेंट दूसरे एलिमेंट को डिस्प्लेस करेगा फ्रॉम ए कंपाउंड. सो व्हाट आर द सिंगल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शंस? सिंगल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शंस आर द डिस्प्लेसमेंट रिएक्शंस वेयर एन एलिमेंट रिएक्ट्स विद ए कंपाउंड एंड टेक्स इट प्लेस. सिंपल एग्जांपल हमने पहले भी डिस्कस किया, टेक वन अनदर एग्जांपल, दिस जिंक व्हेन रिएक्टिंग विद कॉपर सल्फेट. अब अकॉर्डिंग टू मेटल रिएक्टिविटी सीरीज चेक द सीरीज. जिंक की पोजीशन हायर है, जिंक पहले आता है कॉपर बाद में आएगा. सो जिंक इज गोइंग टू डिस्प्लेस कॉपर एंड विल मेक जिंक सल्फेट. कॉपर इज ऑब्टेंड सेपरेटली. सो दिस इज सिंगल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन. कंसिडर वन अनदर एग्जाम्पल, आयरन मीन्स दिस एफी आयरन व्हेन रिएक्ट विद कॉपर सल्फेट. हियर आल्सो आयरन की पोजीशन इज हायर, मीन्स आयरन पहले आता है मेटल रिएक्टिविटी सीरीज में रादर देन कॉपर. सो इवन दिस इज गोइंग टू डिस्प्लेस एंड द अल्टीमेट प्रोडक्ट विल बी FeSO4 प्लस कॉपर सेपरेटली. टेक वन अनदर एग्जाम्पल, व्हेन जिंक इज रिएक्टिंग विद एल्यूमिनियम सल्फेट. सी जिंक की पोजीशन देखो, एल्यूमिनियम की पोजीशन देखो. Here, zinc aluminium के नीचे है. That means position of zinc is lower in metal reactivity series. So this is not going to displace the aluminium. Reaction will not proceed further. तो जो questions आपको मिलेंगे उसमें रिएक्शन दी होगी, ये भी पूछ सकते हैं विच ऑफ द रिएक्शन इज नॉट पॉसिबल. मेटल रिएक्टिविटी सीरीज के अकॉर्डिंग एडजस्ट करके देखिएगा, हायर एलिमेंट अगर लोअर एलिमेंट के साथ रिएक्ट कर रहा है लाइक दिस तो रिएक्शन प्रोसीड कर जाएगा, लेकिन लोअर एलिमेंट हायर एलिमेंट के कंपाउंड के साथ, लोअर एलिमेंट हायर एलिमेंट के कंपाउंड के साथ रिएक्ट कर रहा है देन इट इज नॉट गोइंग टू प्रोसीड फर्दर, राइट? सिंपल मेटल रिएक्टिविटी सीरीज अगर याद होगी तो हम ये बहुत इजीयर वे में कैलकुलेट कर सकते हैं, अदरवाइज नहीं. नेक्स्ट डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन. डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में दो एलिमेंट्स एक दूसरे को एक्सचेंज करेंगे, दो जगह डिस्प्लेसमेंट होगा, दो नए प्रोडक्ट्स बनेंगे और इस रिएक्शन में मोस्ट ऑफ टाइम प्रेसिपिटेट्स बनते हैं. प्रेसिपिटेट्स मींस सॉलिड से लिक्विड सॉल्यूशन से
सॉलिड का फॉर्मेशन और उसका सेटल डाउन हो जाए। तो इस टाइप की रिएक्शन हमें देखने को मिलेगी, डबल डिस्प्लेसमेंट। सो टाइप ऑफ डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन वेयर टू डिफरेंट ग्रुप्स ऑफ एटम और आयंस डिस्प्लेसेस ईच अदर इन अ केमिकल रिएक्शन, दैट इज डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन ऑफ सिंपल Na2SO4BaCl, यानी सोडियम सल्फेट व्हेन रिएक्टिंग विद बेरियम क्लोराइड, बेरियम सल्फेट का प्रिसिपिटेट, इसको हम PTT बोलते हैं, प्रिसिपिटेट शॉर्ट फॉर्म में PTT बोलते हैं, बेरियम सल्फेट का प्रिसिपिटेट एंड 2NaCl, NaCl टेबल सॉल्ट। तो दिस इज ए व्हाइट कलर्ड प्रिसिपिटेट। अल्टीमेटली डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में सोडियम ने बेरियम को डिस्प्लेस किया एंड बेरियम ने सोडियम को डिस्प्लेस करके दो डिफरेंट सॉल्ट्स बनाए, दो सॉल्ट्स मिले हमें, एक बेरियम सल्फेट दूसरा सोडियम क्लोराइड, जिसमें बेरियम सल्फेट व्हाइट कलर का प्रेसिपिटेट होगा। नेक्स्ट सिल्वर नाइट्रेट AgNO3, दिस इज सिल्वर नाइट्रेट AgNO3 व्हेन रिएक्ट्स विद सोडियम ब्रोमाइड, तो सोडियम नाइट्रेट एंड सिल्वर ब्रोमाइड या सिल्वर ब्रोमाइड का प्रेसिपिटेट मिलेगा। तो ये हुए डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। अब इसका एक की फैक्टर है दैट डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शंस आर आल्सो नोन एज प्रेसिपिटेशन रिएक्शन। क्यों? क्योंकि इसमें वी आर गोइंग टू ऑब्टेन प्रेसिपिटेट्स मोस्ट ऑफ द टाइम। नेक्स्ट एक एक्सेप्शन ऑफ डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का एक एक्सेप्शन देखो पहले, या क्या किया है, H2SO4NaOH, H2SO4 when reacts with NaOH एक दूसरे को डिस्प्लेस किया है, यहां पर सोडियम सल्फेट और वाटर मिला है, तो ये सॉल्ट मिला है हमें, प्रेसिपिटेट नहीं है, ये है एक सॉल्ट। सॉल्ट की डेफिनेशन भी हम पढ़ेंगे नेक्स्ट चैप्टर में। तो ये सॉल्ट है, ये प्रेसिपिटेट नहीं है, तो ऐसे रिएक्शन को न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन कहते हैं, यानी जब एसिड, ये एसिड है ये बेस, वेल एसिड इज गोइंग टू रिएक्ट विद द बेस, एक साइड एसिड एक साइड बेस, एक साइड नेगेटिव एक साइड प्लस पॉजिटिव, दोनों को प्लस करेंगे तो क्या होगा, न्यूट्रल, सो इट इज गोइंग टू बी न्यूट्रलाइज, दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। ये एक्सेप्शन है, इसको एक्सेप्शन में ही याद रखना है। सी एसिड ऑक्साइड एंड बेसिक ऑक्साइड, ये एसिडिक ऑक्साइड है ये बेसिक ऑक्साइड है, एसिडिक ऑक्साइड एंड बेसिक ऑक्साइड व्हेन रिएक्ट्स टू फॉर्म सॉल्ट, सॉल्ट मिला है हमें, ये दिस इज कॉल्ड न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। इसको हम एसिडिक ऑक्साइड और बेसिक ऑक्साइड की रिएक्शन को डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में काउंट नहीं, इट इज सेपरेटली नोन एज न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। इसको फिर पढ़ेंगे हम एसिड बेस एंड सॉल्ट वाले चैप्टर, सेकंड चैप्टर, राइट। नेक्स्ट आई विल डिस्कस अबाउट ए न्यू टाइप ऑफ केमिकल रिएक्शन, दैट इज ऑक्सीडेशन रिएक्शन और रिडक्शन रिएक्शन, ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन वी आर गोइंग टू स्टार्ट नेक्स्ट। चलिए, सो नेक्स्ट वन इज ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन रिएक्शन, बोथ आर डिफरेंट रिएक्शंस, मैंने दोनों को सेपरेटली लिखा है, सो एज टू अंडरस्टैंड इज वेरी क्लियरली, एंड बिलीव मी अभी तक हमने जितने रिएक्शंस पढ़े हैं सबसे इंपॉर्टेंट है और सबसे इजी, द मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड द मोस्ट इजी, सिंपल ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन रिएक्शन में, इसमें क्या है, ऑक्सीडेशन में किसी भी सब्सटेंस में ऑक्सीजन ऐड होगा, ऑक्सीजन जुड़ गया तो ऑक्सीडेशन हुआ, रिडक्शन में ऑक्सीजन हट जाए या हाइड्रोजन ऐड हो जाए, आइदर रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन और एडिशन ऑफ हाइड्रोजन,
तो कुछ इनकी सर्टेन डेफिनेशंस हैं पर्टिकुलर, उनको पहले डिस्क्राइब कर लेते हैं। सो ऑक्सीडेशन रिएक्शंस में फर्स्ट इज एडिशन ऑफ ऑक्सीजन टू ए सब्सटेंस। किसी भी सब्सटेंस में अगर ऑक्सीजन ऐड हो गया देन इट इज ऑक्सीडेशन रिएक्शन। और रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन फ्रॉम अ सब्सटेंस, किसी भी सब्सटेंस में से हाइड्रोजन रिमूव हो जाए, ठीक है, या तो ये हो या ये हो। और एक और डेफिनेशन है लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन फ्रॉम एन एलिमेंट। जो हम रिएक्शन कर रहे हैं उसमें से किसी भी एलिमेंट में से अगर इलेक्ट्रॉन लूज होते हैं, इलेक्ट्रॉन लूज होते हैं तब भी ऑक्सीडेशन रिएक्शन ही होगा। दैट मींस एडिशन ऑफ ऑक्सीजन टू ए सब्सटेंस और रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन फ्रॉम अ सब्सटेंस और लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन फ्रॉम एन एलिमेंट, तीनों के तीनों हो, तीनों में से दो हो और इवन एक इवेंट भी इसमें से हो रहा है, आइदर ऑल और टू और इवन वन, दैट इज कॉल्ड ऑक्सीडेशन रिएक्शन। एग्जाम्पल देखो तीनों के सेपरेटली, फर्स्ट का एग्जाम्पल दिस वन, कॉपर इज यूनाइटिंग विद ऑक्सीजन, टू कॉपर ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करेंगे तो ये क्या हुआ, कॉपर के साथ ऑक्सीजन ऐड हो गया, दिस इज ऑक्सीडेशन रिएक्शन। हाइड्रोजन सल्फाइड व्हेन रिएक्ट विद ऑक्सीजन, हाइड्रोजन सल्फाइड व्हेन रिएक्ट विद ऑक्सीजन, देखो यहां पे हमें दिखाई तो दे रहा है, अपीयर हो रहा है कि ऑक्सीजन ऐड हो रहा है, ठीक है, तो ये भी सेम एग्जांपल हो, बट यहां क्या डिफरेंस है कि हाइड्रोजन हाइड्रोजन सल्फाइड में ऑक्सीजन तो ऐड हो रहा है बट ये हाइड्रोजन सल्फर के साथ रिमूव, सल्फर से रिमूव हो गए, सल्फर अकेला बचा है, हाइड्रोजन इसमें से रिमूव हो गए, सो दिस कंडीशन इज फुलफिलिंग ओवर हियर। हाइड्रोजन सल्फाइड व्हेन रिएक्ट विद ऑक्सीजन गिव्स सल्फर एंड वाटर, यहां भी इसका ऑक्सीडेशन, ठीक, क्योंकि हाइड्रोजन रिमूव हुई, सेकेंड नॉन इज कंप्लीट। नेक्स्ट जिंक, जिंक है न्यूट्रल है इसमें, ना पॉजिटिव चार्ज है ना नेगेटिव चार्ज, दिस इज न्यूट्रल। जब ये इलेक्ट्रॉन देगा तो प्लस चार्ज आएगा, सिंपली इसने इलेक्ट्रॉन्स लूज किए, दो इलेक्ट्रॉन्स यहां लूज किए, जिंक के ऊपर डबल प्लस आया, दो इलेक्ट्रॉन्स लूज किए, जिंक के ऊपर डबल प्लस आया, सो इवन दिस इज एन एग्जाम्पल ऑफ ऑक्सीडेशन रिएक्शन, राइट। तीनों अब इसमें क्वेश्चन क्या अराइज होगा कि गिव एन एग्जाम्पल ऑफ ऑक्सीडेशन रिएक्शन और रिडक्शन रिएक्शन इन टर्म्स ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, तो हमें ये रिएक्शन लिखनी है, इन टर्म्स ऑफ हाइड्रोजन हमें ये लिखनी है, इन टर्म्स ऑफ ऑक्सीजन ये लिखनी है, और कोई भी नहीं पूछते हैं गिव द एग्जाम्पल ऑफ ऑक्सीडेशन रिएक्शन, तो आइदर फ्रॉम ऑल दीज थ्री वी कैन अराइव। नाउ रिडक्शन में एग्जैक्टली अपोजिट है, रिडक्शन रिएक्शन में एडिशन ऑफ हाइड्रोजन टू ए सब्सटेंस एग्जैक्टली अपोजिट, और रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन फ्रॉम ए सब्सटेंस और गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन, या तो इलेक्ट्रॉन्स को गेन करें, इसका एग्जैक्टली अपोजिट है। सो टेक फर्स्ट ऑफ द एग्जांपल पोटेशियम क्लोराइड, दिस इज पोटेशियम क्लोराइड, टू KCLO3 हीट दी KCl में कन्वर्ट, रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन, रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन, राइट, देखो इसमें से ऑक्सीजन यहां है, यहां ऑक्सीजन नहीं है, सो दिस इज एग्जांपल ऑफ रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन। नेक्स्ट सोडियम विल रिएक्ट विद हाइड्रोजन, हमें मिला 2NaH, दैट मींस सोडियम के साथ हाइड्रोजन अटैच हो गया, एग्जांपल ऑफ एडिशन ऑफ हाइड्रोजन टू ए सब्सटेंस। लास्ट वन जिंक डबल प्लस, डबल प्लस मींस इसने ऑलरेडी इलेक्ट्रॉन लूज किए हुए हैं, ऑलरेडी इसमें से दो इलेक्ट्रॉन्स गायब हैं, इसने दो इलेक्ट्रॉन्स लिए, जिंक रिसीव टू डिफरेंट इलेक्ट्रॉन्स
एंड बिकम न्यूट्रल सी, ये न्यूट्रल बन गया। अल्टीमेटली इसे क्या किया, दो इलेक्ट्रॉन्स ले लिए। सो दिस इज वन अनदर एग्जांपल ऑफ रिडक्शन रिएक्शन। अब इसमें एक चीज समझने की है, एग्जांपल हमने समझ लिए कि जिसके साथ ऑक्सीजन ऐड हो गया उसको हम बोलेंगे ऑक्सीडाइज्ड। सपोज यहां कॉपर के साथ में, कॉपर के साथ में ऑक्सीजन ऐड हो गया, सो दिस इज ऑक्सीडाइज्ड। ये ऑक्सीडाइज हुआ है, यहां देखो इसके साथ ऑक्सीजन रिमूव हो गया तो रिड्यूस हुआ, यानी एसीएल इज पोटेशियम इज रिड्यूस। यहां हाइड्रोजन सल्फाइड के साथ सल्फर, यानी इसमें से हाइड्रोजन रिमूव हुआ, यानी इसका ऑक्सीडेशन हुआ, इट इज ऑक्सीडाइज्ड। यहां जो सोडियम के साथ हाइड्रोजन ऐड हो गया, इसका रिडक्शन हुआ, इट इज रिड्यूस्ड। एंड इन द सेम वे हियर द जिंक इज ऑक्सीडाइज्ड एंड द जिंक इज रिड्यूस्ड। दो बार इसे रिपीट करो, आपको क्लियर हो जाएगा। अगेन आई एम टेलिंग यू कि केमिस्ट्री अंटिल अनलेस वी आर नॉट गोइंग टू राइट डाउन द रिएक्शंस, जब तक हम रिएक्शंस नहीं लिखेंगे वी वॉन्ट बी एबल टू लर्न ऑफ द केमिस्ट्री। राइट डाउन ऑन योर रफ नोटबुक अगेन एंड अगेन, रिपीट अगेन एंड अगेन, बार बार आपको रिएक्शंस लिखनी है। कई बार रिएक्शंस लिखने के बाद भी रिएक्शन लिखने में हमें प्रॉब्लम्स होती है, इस चैप्टर की सारी रिएक्शंस आपको बार बार लिखनी है। एट द एंड ऑफ चैप्टर आपको मैं एक बार फिर से मोस्ट ऑफ द रिएक्शंस कैसे प्रोसीड हो रही है, किस एलिमेंट से मिलके क्या सॉल्ट बन रहा है, क्या नया सब्सटेंस बन रहा है, किस रिएक्टेंट से कौन सा प्रोडक्ट बन रहा है, लास्ट ऑफ द लेक्चर में एक बार फिर बताऊंगा। और जब तक आप इसको अपने पेन से रफ नोटबुक में नहीं लिखोगे आपको केमिस्ट्री कभी नहीं आएगी। जिसे मैथमेटिक्स पढ़ने का सब्जेक्ट नहीं है, लिखने का और रिवीजन का सब्जेक्ट है, इन द सेम वे उससे ज्यादा हार्ड वर्क के साथ आपको केमिस्ट्री के फॉर्मूले, उसके रिएक्शन लिखनी है, देन ओनली यू कैन क्लियर द केमिस्ट्री। नेक्स्ट हम ऐसी रिएक्शन की पढ़ेंगे जिसमें ऑक्सीडेशन और रिडक्शन दोनों रिएक्शन होंगे, उसको बोलेंगे रेडॉक्स रिएक्शन। सो इन नेक्स्ट डे वी विल रीड अबाउट रेडॉक्स रिएक्शन। टिल बी श्योर आपको सारी की सारी चीजें लिखनी है, केमिस्ट्री विदाउट राइटिंग इज नथिंग। टू क्लियर द केमिस्ट्री be clear that we have to write down each and every chemical equation manually.